ये अब इंस्टॉल हो गया हुआ है। अब आप देख सकते हैं एयर आउट हो रही है, ठीक है जी। और अब हम इसको लेके जा रहे हैं इसी तरह आपको फ़िल्टर्स दिखाने के लिए कि इसमें फ़िल्टर मौजूद है। ये देखें, ये एयर आउट हो रही है, ये देखिए ऊपर फ़िल्टर भी मौजूद है। इसको स्टैंड लगा देता हूँ मैं एक दफ़ा दोबारा से। ये देखिए अब आप वो फ़िल्टर मौजूद है और ये एयर आउट हो रही है। मैं इसी तरह अब इसको बंद कर रहा हूँ कवर को